साउंड ऑफ ओ या ओ का उच्चारण जब एक कॉन्सोनेंट या व्यंजन के बाद ओ के बाद फिर से कोई एक कॉन्सोनेंट के बाद ई हो तो ओ का उच्चारण ओ होता है। जैसा कि इस फिगर में दिखाया गया है, PH एक कॉन्सोनेंट या व्यंजन है। व्यंजन के बाद ओ वोवल या मात्रा के बाद फिर से कोई कॉन्सोनेंट यन के बाद ई वोवल आया है तो ओ का उच्चारण ओ होता है। जैसा कि PS से फा पढ़ा, ओ को ओ पढ़ा, यन से ना पढ़ा, हो गया फोन। अब इसी तरीके से NOTE यन कॉन्सोनेंट के बाद ओ के बाद फिर से कोई व्यंजन या कॉन्सोनेंट टी के बाद ई वोवल तो ओ को ओ पढ़ा, यन से ना, नम ओ के बाद नो, टी से ता नोत। अब इसी तरीके से मोद में भी है, यम से मा एक कॉन्सोनेंट के बाद ओ के बाद फिर से एक कॉन्सोनेंट दी के बाद एक कॉन्सोनेंट दी के बाद ई वोवल आया है तो ओ को ओ पढ़ा, यम से मा, ओ से ओ, दी से दा, हो गया मोद। इसी तरीके से लोन यल कॉन्सोनेंट या व्यंजन के बाद ओ, फिर से ओ के बाद फिर से एक कॉन्सोनेंट यन के बाद ई वोवल आया है तो लोन, ओ को ओ पढ़ा, हो गया लोन।